नमस्कार, मैं सैमसंग माइक्रो सैफ सलज श्रीवास्तव वाराणसी ब्रांच से आज का सेशन मैं सीएम डिजिटल सोल्यूशन सिगरा वाराणसी पे कर रहा हूँ। आज के सेशन में मैं आपको शाही टोस्ट बनाना बताता हूँ। तो चलिए शुरू करते हैं शाही टोस्ट बनाना। सबसे पहले हम ब्रेड को टोस्ट करेंगे, जिसके लिए हमने ये ब्रेड ले लिया है और इस पर हल्का सा ऑयल की ब्रशिंग कर दी है। हल्का सा दोनों साइड ऑयल की ब्रशिंग कर दी है। अब इसको हम इसमें ग्रिल करेंगे। ये हमने बड़ा स्टैंड लगा दिया, स्टैंड के ऊपर ये तवे पर रख दिया। अब हम इसको 5 मिनट के लिए ग्रिल चलाया है। जब ये एक साइड से सिका जाएगा तब इसको हम पलट देंगे, तो दूसरे साइड से सिका जाएगा। और इसमें हमने 2 कप पानी ले लिया है और इसमें हम इसका सीरा बनाएंगे। सीरा बनाने के लिए इसमें हम 5 चीनी ऐड करेंगे। मोबाइल से दुकान में गाड़ी मोबाइल वो तो आने रहा, उसकी जगह पे 812 आ गया है ना। कब तक लेना है? ये काम बोलेंगे जब तक ये ग्रिल हो रहा है तब तक से मैं माइक्रोवेव यूज़ करने का तरीका बताता हूँ कि किस मोड पे क्या रेसिपी बनेगी। तो पहला मोड होता है माइक्रोवेव का। माइक्रोवेव का क्या काम है, जितना काम हम गैस पे करते हैं, यानी बॉइलिंग, रीहीटिंग, कुकिंग, जैसे चावल बनाना है, सब्जी बनाना है, पापड़ सेकना है, इडली बनाना है, ढोकला बनाना है, ये सारा काम हम माइक्रो मोड पे कर सकते हैं। दूसरा बटन होता है ग्रिल का। ग्रिल का क्या होता है, कोई चीज़ सेकना। जैसे हम अभी ब्रेड सेक रहे हैं, आलू की टिक्की बनाना हुआ, तो ये हम ग्रिल पे बनाएंगे। ग्रिल पे जब भी हम कोई चीज़ बनाएंगे तो हमेशा हम स्टैंड का यूज़ करेंगे। इसके बाद तीसरा बटन होता है कन्वेक्शन का। कन्वेक्शन का काम क्या है, जितना बेकरी वर्क हम करते हैं वो सारा काम हम कन्वेक्शन पे करेंगे। जैसे बिस्किट बनाना, नान खटाई बनाना, केक बनाना, पिज़्ज़ा बनाना, तो ये सारा काम हम कन्वेक्शन पे करते हैं। इसके बाद एक बटन होता है कॉम्बिनेशन का। कॉम्बी का काम क्या है, ऐसा चीज़ जो हमें पकाना भी है और सेकना भी है, तो वो रेसिपी हम कॉम्बी में बनाएंगे। कॉम्बी क्या करता है, उस चीज़ को पकाता भी है और सेकता भी है। जैसे हमें चिकन रोस्ट करना हुआ या फिश रोस्ट करनी हुई तो हम कॉम्बी में करेंगे। इसके बाद जितने बटन होते हैं सब ऑटो कुक मीनू है। ऑटो कुक मीनू मतलब माइक्रो में प्रोग्राम पहले से फिट किए रहते हैं, जिसमें ना हमें टाइमिंग देनी है ना ही मोड सेलेक्ट करना है। बस ऑटो कुक मीनू दबाना है बटन। यहाँ पे नंबरिंग दिया हुआ है, उस नंबर को सेट करना है और स्टार्ट कर देना है। रेसिपी प्रिपेयर करके अंदर रखें। तो वो रेसिपी कितने देर में बननी है या किस मोड पे बननी है, तो वो माइक्रोवेव अपने आप सिलेक्ट कर लेगा। हमारे सैमसंग स्मार्ट वन में बहुत सारे ऐसे फीचर्स हैं जो आपको अदर कंपनी के माइक्रो में नहीं मिलेगी। जैसे स्लिम फ्राई मोड। स्लिम फ्राई मोड क्या होता है, 80% कम ऑयल में डीप फ्राई का काम करना। जैसे जो रेसिपी हम डीप फ्राई करते हैं, जैसे समोसा बनाते हैं, वेज कटलेट बनाते हैं, ब्रेड पकौड़ा बनाते हैं,
तो नॉर्मल हम घर में बनाते हैं तो कढ़ाई में उस चीज़ को तलते हैं, तो उसमें क्या होता है वो ऑयल बहुत ज़्यादा सोखता है। लेकिन हम अपने सैमसंग स्मार्ट ओवन में अगर वो रेसिपी बनाते हैं जैसे समोसा, वेज कटलेट, तो हमें खाली ऑयल की ब्रशिंग करना है, यानी 80% कम ऑयल में हम डीप फ्राई का हमने 5 मिनट दिया था, ये 4 मिनट में हमारा ये देखिए एक साइड का टोस्ट हो गया है। लग रहा है कि कुछ ब्रेड थोड़ा सा कम हुआ है तो हम थोड़ा सा टाइमिंग और दे देंगे, यानी पूरा 5 मिनट में इसको चला देते हैं। तो इस तरह से 80% कम ऑयल में आप डीप फ्राई का वर्क कर सकते हैं। दही जमाना, सैमसंग स्मार्ट ओवन में अगर आप दही जमाना चाहते हैं तो 35 मिनट में इसमें आप दही भी जमा सकते हैं बहुत ही आसानी से। रोटी नान का ऑप्शन, तंदूरी रोटी या तंदूरी नान बनाना चाहते हैं तो इसमें सिंगल बटन दिया है, आप बहुत आसानी से वो बना सकते हैं। फिर हमारी ये नई सीरीज आई हुई है हॉट ब्लॉक, जो नॉर्मल माइक्रो की अपेक्षा 50% फास्ट बेकिंग करती है। तो इस तरह से सैमसंग स्मार्ट ओवन जो फीचर्स देता है वो इंडियन कंडीशन के हिसाब से रहता है, जो आपकी कुकिंग को बहुत आसान कर देता है। तो आप जब भी विजिट करें या माइक्रो खरीदने का मूड बनाएं तो आप हमारे स्टोर पे ज़रूर विजिट करके सैमसंग का माइक्रो देखें। ब्रेड टोस्ट हो गया, अब हम इसको एक साइड से हो गया है, अब इसको पलट देंगे। इसको हम पलट के फिर से अंदर रखेंगे और 3 से 4 मिनट के लिए हम इसको फिर से ग्रिल करेंगे तो हमारा दूसरे साइड से ग्रिल हो जाएगा। तो फ्रिज बेसबॉल हो गई कमी है।
ये देखिए हमारा ब्रेड टोस्ट हो गया है। अब हम इसके लिए चाशनी तैयार करेंगे। मैंने 2 कप पानी में चीनी ऐड किया। चीनी आप अपने हिसाब से मैंने 8 मिनट के लिए माइक्रो चला दिया है। बीच में इसको 1 से 2 बार हम चला देंगे। ये ब्रेड आप देख सकते हैं। जब तक ये तैयार हो रहा है तब तक से मैं आपको नई फ्रिज के बारे में बताता हूँ। ये हमारी फ्रिज है कर्डमैस्ट्रो, जिसमें हम फ्रिज में भी दही जमा सकते हैं। जी हाँ, अभी तक किसी कंपनी की ऐसी फ्रिज नहीं आती थी जिसमें हम दही जमा सकते थे। सैमसंग में अभी तक डबल डोर में आ रहा था, लेकिन अब सिंगल डोर में भी आ गया है कर्डमैस्ट्रो, जिसमें हम फ्रिज में दही जमा सकते हैं। ये 1 लीटर का ये कंटेनर है जिसमें हमें दही जमाना है। तो दूध को हल्का सा गर्म करेंगे, इस कंटेनर में रखेंगे, 1 चम्मच दही डालेंगे और इस कंटेनर को बंद करके अंदर रख देंगे। फिर यहाँ से आपका ऑप्शन दिया है कर्ड मेकिंग का। जब हमें दही जमाना होगा तो यहाँ से हम कर्ड का ऑप्शन सिलेक्ट कर लेंगे और छोड़ देंगे। जब हमारी दही जम जाएगी तो ऑटोमेटिक ब्लिंक करेगा। तो इस तरह से बहुत ही आसानी से हम सैमसंग की फ्रिज में दही भी जमा सकते हैं। अगर आप फ्रिज लेने का मूड बनाते हैं तो डबल डोर में भी कर्ड मेकिंग का ऑप्शन आता है, सिंगल डोर में भी। तो आप ज़रूर विजिट करके हमारी ये फ्रिज को देखें। एक बार इसको हम चला देंगे। चीनी और है। इसका मैं आपको कंटेनर दिखाता हूँ कहाँ लगेगा। इसमें ये कंटेनर दिया हुआ है जो हमारा 1 लीटर का है। ये बाहर से ही ऑपरेट हो जाएगी।
जिसमें ये इंटरनेट चला कर दिखाऊंगा। इसमें थोड़ा इलायची ऐड कर देंगे। टाइमिंग और 2 मिनट बढ़ा दें। कितना करेंगे कितना है 50 मिनट। लागू में चलेगा ना हेलो सर, शॉप इज ऑलमोस्ट रेडी, बस आप ही का वेट कर रहे हैं। थैंक यू सो ये मेरा काम नहीं स्नेहा जी होगा
सुनिए, अगर एक ही पीस कर दीजिए ना, अगर दो गड़बड़ नहीं। हाँ, एक ही सही कर दीजिए, दो मत करिए, क्योंकि ये ना बहुत बहुत दिक्कत है यार। देखो तो satisfy है ना, एक आ गया बताइए। ये हमारा सीधा तैयार हो गया। आप एक ब्रेड इसमें डाल के निकालेंगे। एक पीस दे ही दिए हैं। 51 एक पीस है, 821 में होगा ही नहीं सर। चार्ज नहीं 21 चार्ज ही नहीं है। ये 21 आप कहाँ कहाँ है? आपको नया मॉडल आ गया ना? चलिए 12 है ना आपके पास? चलिए 12 भी 12 लेते हैं। उससे अच्छा सही अभी आप कभी चलाए, अभी इसको चला लीजिए, उसको चलाइए, इसका टच छोड़ने से मजा आ जाएगा। वो चला ऐसे लग रहा है मैं 11 से ही करता हूँ। क्या किया है? तो तुम्हारे मेरे को मिला के बोलो ना। क्यों नहीं बेचेंगे? तो कहाँ का डायरेक्शन दे रहा हूँ? डायरेक्शन दे रहे हैं, जब माल बिकेगा तो आपसे और भी रेट लगाएंगे। और M11 प्राइस में है? 11 है आपके पास? है? नहीं है। 11 भी नहीं है आपके पास? दे दीजिए, दे दीजिए। कर दो। आगे वो गाड़ी वाला वो 20 से ज़्यादा क्या लेंगे? क्या कुछ नहीं, तुम ऊपर कुछ मालूम है? पता है। क्या कुछ है? 3 पीस से 3 पीस अगर हम बेच देंगे 3 पीस से ऊपर तो 300 रुपये का लगेगा। इससे ऊपर बेचेंगे 4 भगवान नहीं तो अब ये 12 भी तो बेचना होगा ना। 12 भी तो बेचना होगा। नहीं अभी नहीं तो बनेगा ठीक है, देखिए मिक्स कर दीजिए।
देखिए हमारा शाही टोस्ट तैयार हो गया। मैं आपको पास से दिखाता हूँ। ये देखिए, आप मीठा अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। 16,750 रुपये का पड़ेगा। अब इससे कम भैया तो इतना कम कर तो दिया, कितना कम कर? चलिए आज का सेशन यही ख़त्म करते हैं, फिर मिलते हैं नई रेसिपी के साथ। थैंक यू।